नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे बैद्यनाथ के वासरिष्ठ सिरप के बारे में। ये 450 ml की पैकिंग आती है। अगर किसी पेशेंट को दिक्कत है, जटिल से जटिल खांसी है, जुकाम है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो वो इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। ये सिरप बहुत ज़्यादा यूज़ किया है मैंने पेशेंट के ऊपर, रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिला है इस सिरप का। आपको परहेज़ करना है, खटाई भोजन नहीं करना है, आपको बासी भोजन, बादी भोजन, लाल मिर्च और आपको चाय के परहेज के साथ करने हैं। ये सिरप आपको सुबह शाम 15 से 20 ml लेना है। जितना सिरप उतना ही पानी मिलाकर मिक्स करके सुबह शाम खाना खाने के बाद पीना है। इसके साथ में ही आपको व्योसदी वटी यूज़ करनी है बैद्यनाथ कंपनी की। ये भी कफ और कोल्ड में काम आती है। एक टैबलेट आपको सुबह शाम शहद के साथ ये लेनी है। रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।